गुरुजी लड़की को कैसे प्रपोज करूं कि पहली बार में साइड हो जाए? सबसे पहले उसके दिल को काबू करो। हवा का असर करवाए दूं गुरुजी? तेरे मुंह पर चांटा मारूंगा। गुरुजी सॉरी हो गया। अरे मेरा मतलब है कि उसे ऐसे फील कराओ कि वो तुम्हारे अंदर का प्यार देख ले। यार मेरे अंदर कैसे देख लेगी? लड़की की आंखों में जादू होता है। तो गुरुजी पहले मेरे अंदर गुर्दे में पथरी ढूंढवाई दी। हपले तुझे लौंडिया चाहिए हकीम। लौंडिया गुरुजी? तू रहने दे। ना गुरुजी एक बार और समझा दो। अरे तो बेटे पहले लड़की के करीब जाओ। अच्छा और उसको बोलो, क्या गुरुजी? मैं जो सांसें ले रहा हूँ वजह तुम हो। मैं जो सांसें ले रहा हूँ गुरुजी ऑक्सीजन लगा हुई है। टांगा फाड़ दूंगा, मैं सही में बता रहा हूँ। झूठ नहीं बोल रहा हूँ गुरुजी, 2 दिन मेरे अंदर सिलेंडर से हवा भरी है। अरे बेटे ये लड़की को इम्प्रेस करने का तरीका है। अच्छा हाँ, जब भी तुम किसी लड़की को देखो तो उसको बोलो कि जब भी मैं तुम्हें देख लूंगा रात को नींद सुकून की आएगी। ना तो रहने दो। क्यों? मेरी यार गुरुजी ड्यूटी है रात की। लौंडिया मांग रहा है, ऐसा कोई अपनी बकरी नहीं देगा।